अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू माय यूट्यूब फैमिली। ठीक है, तो आज फिर हमने प्लान किया हुआ है कोई हिडन पाकिस्तान को एक्सप्लोर करने का, और आपको एक ऐसी जगह लेके जा रहे हैं जिसका नाम है जिलमै, और वजह शोहरत उसकी है अंगूर, ग्रेप्स। तो मैंने सुना था कि यहाँ पे बहुत खूबसूरत बड़े एक तो व्यू बहुत अच्छा है वहाँ का, और एक अंगूर उसकी बिल्कुल डिफरेंट अंगूर वहाँ पे होती है। तो मैं पूरा साल इंतज़ार करता रहा कि वो अंगूर का मौसम जब भी आएगा तो हम वहाँ जाएंगे। तो ये हमें साथ लेके जा रहे हैं, ये ताहिर भाई, ये हमारे होस्ट करेंगे वहाँ पे। और ये हमारे साथ है, नाम था भाई अपना पूरा, शिफा दुरानी है हमारे साथ। ठीक है ना, तो कभी कभार मेरे जहन से ना नाम ही निकल जाते हैं, कभी अपना भी नाम निकल जाता है। एनीवेज, जस्ट फॉर फन। सो इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं रास्ता भी थोड़ा थोड़ा, और वहाँ पे पहुँच के इंशाल्लाह आपको सारे दिखाएंगे, क्योंकि मैंने भी नहीं देखा हुआ, फर्स्ट टाइम आई एम गोइंग देयर। तो मिलते हैं वहाँ पे इंशाल्लाह। तो इस जगह का नाम है जिलमै, और इसका मैं साथ में मैप आपको, ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आप यहाँ पे अकेले नहीं आ सकते, फैमिली के साथ नहीं आ सकते, आपके साथ कोई लोकल होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि एक तो पश्तो का मसला होता है, क्योंकि यहाँ के लोगों को सिवाय पश्तो की दूसरी ज़बान नहीं आती, और दूसरा ये है कि थोड़ा कल्चर डिफरेंट है, पठानों का कल्चर है, तो उसको कल्चर को फॉलो करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है बाहर के लोगों के लिए। तो इसलिए लोकल होना ज़रूरी है यहाँ पे। ये देख लें, सारा व्यू आपको नज़र आ रहा होगा, बहुत खूबसूरत व्यू है। और अभी इस तरफ, ये गांव की तरफ अभी हम चढ़ रहे हैं पैदल। ठीक है, तो एंजॉय करवाते हैं आपको भी।
ये अभी हम यहाँ से पैदल चल रहे हैं। दूध के साथ साथ ये अंगूर का दरख्त भी ऊपर गया हुआ है।